નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ સાતની જે નવી સ્વ પોથી આવી ચૂકી છે આપણી ચેનલ ઉપર આ નવી સ્વ અધ્યયન બધા જ વિષયના બધા જ પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો પ્લસ વિડીયો બને મૂકવામાં આવે છે જેની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર આપેલ છે તો આજે આપણે આ વિડિયોમાં ધોરણ નવી ભાગ નંબર નંબર હિન્દી વિષયના હિન્દ દેશ કે નિવાસી તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડિયોની અંદર જોઈશું તેમની નવી સ્વ અધ્યન પોસ્ટર પણ અહીં આપેલ છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો અહીં તમને સારાંશ પર આપી દીધેલો છે તો આપણે શરૂઆત કરીએ પ્રશ્ન નંબર એક सही विकल्प चुनकर चुनकर चौरस बॉक्स में खड़ा का निशान कीजिए नंबर एक कोयल की खलचगिया प्यारी है कु नंबर बे पपीहा किसका नाम है पक्ष नंबर तीन गलत जोड़ पहचानिए नदी पहाड़ नंबर चार पपीहे की पुकार को क्या कहते हैं टेर नंबर पाँच पंथ है निराले सबकी मंजिल तो एक है पंक्ति मेरे रेखांकित शब्द का अर्थ ढूंढिए नंबर हिंद देश के निवासी काव्य से संबंधित कौन सा वाक्य नहीं है उसे ढूंढिए हमारे धर्म का अलग-अलग है प्रश्न नंबर बे प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक हिंद देश के निवासी काव्य में किस देश की बात है हिंद देश के निवासी काव्य में भारत देश की बात है नंबर बे किसकी कुक न्यारी होती है कोयल की कुक न्यारी होती है नंबर त्र बुलबुल क्या कर रही है बुलबुल तराना गा रही है नंबर चार किसकी टेर प्यारी होती है पपी है की टेर प्यारी होती है नंबर पाँच पंथ निराले होने के बावजूद क्या एक है पंथ निराले होने के बावजूद मंजिल है नंबर छ हिंद देश के निवासी काव्य में किन किन पक्षियों की बात हुई है हिंद देश के निवासी काव्य में कोयल पपीहा बुलबुल -बुल पक्षियों की बात हुई है नंबर सात हमारे देश में किन किन धर्मों के लोग रहते हैं हमारे देश में हिंदू मुस्लिम ईसाई बौद्ध जैन और पारसी धर्मों के लोग रहते हैं नंबर आठ माला में कौन कौन से फूल एक रूप हुए हैं माला में बेला गुलाब जूही चंपा चमेली जैसी फूल एक रूप हुई है नंबर नौ कौन कौन सी नदियाँ सागर में मिलती है सागर में गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र कृष्णा कावेरी नदियाँ मिलती है नंबर दस सभी धर्मों का सार क्या है सभी धर्मों का सार एक ही है मनुष्यों को बुराइयों से दूर रखना और उसे उन्नत बनाना વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ત્રણથી આઠની જે નવી સ્વ પોથી આવી ચૂકી છે બે હજાર ચોવીસ પચીસ જેમાં બધા જ ભાગના તમામ વિષયના સોલ્યુશનની તમે પીડીએફ અને બુક મેળવી શકો છો બુક મેળવવા માટે કોન્ટેક પર કોન્ટેક્ટ કરી શકો છો અને પીડીએફ આપણી ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ જે એપ્લિકેશન પરથી તમે મેળવી શકો છો प्रश्न नंबर तृतीय प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर ए किन-किन उदाहरण के जरिए कवि यह कहना चाहते हैं कि हम सब एक हैं तो देखना जो आप इधमें आप लोचे जो देखना जो इश्कों जो नंबर बी नदियों से हमें क्या संदेश मिलता है तो देखना जो आप अपने इधमें आप दी दी प्रश्न चार काव्य पंक्तियाँ पूर्ण कीजिए गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र कृष्णा कावेरी झाके मिल गई सागर में हुई सब एक है धर्म है उन अनेक जिनका सार वही है पंथ है निराले सबकी मंजिल तो एक है नंबर बी हिंद देश के निवासी सभी जन एक है रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है बेला गुलाब जूही चंपा चमेली प्यारे प्यारे फूल गुथे माला में एक है प्रश्न नंबर पाँच नीचे दिए गए भावार्थ को दर्शना दर्शाने वाले पंक्तियाँ काव्यों में से ढूंढ कर लिखे नंबर एक हमारे देश में रहने वाले लोगों का रूप रंग रूप पहनावा और भाषा भिन्न है फिर भी देश में रहने वाले सभी लोग एक है तो जबल से हिंद देश के निवासी सभी जन एक है रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है नंबर बी हमारे देश में कई धर्म है लेकिन सबका सार एक ही है जैसे रास्ते भिन्न भिन्न है पर सबका एक ही है तो से धर्म है अनेक जिनका सार वही है है निराले सबकी मंजिल तो एक है प्रश्न नंबर छ काव्य पंक्तियों का भावार्थ लिखे नंबर एक कोयल की कुक न्यारी पपीहे की टेर प्यारी गा रही तराना बुलबुल -बुल, राग मगर एक है तो तिमनी એટલે કે તેમનો ભાવાર્થ અહીં આપેલો છે જે તમે જોઈ શકો છો ત્યાર પછી નંબર બે બેલા ગુલાબ જુહી ચંપા ચમેલી પ્યારે પ્યારે ફૂલ ગુંથે માલા મેં એક હે પ્રશ્ન નંબર સાત કવિતા કે આધાર પર ભારત દેશ કે બાર મેં આઠ સે દસ વાક્ય લીખીએ તો અહીં તમને લખી અને આપેલ છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો અને તમારી નોટબુકની અંદર પણ તમે લખી શકો છો प्रश्न नंबर आठ शब्दों के सही क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य लिखिए नंबर एक देश की एकता हमारे विविधता में है हमारे देश की विविधता में एकता है नंबर बे दुनिया में देशों के भारत देश है अनूठा दुनिया के देशों में भारत अनूठा देश है नंबर त्रन सागर में एक नदियाँ मिलकर होती है नदियाँ सागर में मिलकर एक होती है नंबर चार निराला है देश हमारा दुनिया में दुनिया में हमारा देश निराला है प्रश्न नौ अ, शब्दों के अर्थ लिखिए नंबर एक कु कोयल की आवाज मंजिल ध्य पंत रास्ता तराना गीत टेर पपी है की आवाज अनूठा निराला प्रश्न नौ ब समानार्थी शब्दों की जोड़ मिलाकर कोष्टक में क्रम लिखिए जो नंबर हिंदी तो जवाब से भारत पंथ तो रा बहुत अनेक गीत तराना मंजिल तो ध्येय प्रश्न नौ का उदाहरण के अनुसार क विभाग में से समानार्थी शब्द चुनकर ख विभाग में उचित स्थान पर लिखिए जो तमाम अखी बतावे लखनऊ का लिंग परिवर्तन करके में नंबर एक, बालक, बालिका। बालक बड़ा शैतान है वह बालिका काफी सुंदर है नंबर बी अध्यापक अध्यापिका हमारे अध्यापक बहुत गुस्से वाले है हिंदी की अध्यापिका काफी अच्छी है नंबर तरण छात्र छात्रा वह छात्र काफी होशियार है वह छात्रा गणित में कमजोर है नंबर चार ग्वाला, ग्वालिन ग्वाला वही पर खड़ा था ग्वालिन बकरियां चरा रही है। प्रश्न उदाहरण के अनुसार कोष्टक में से शब्द ढूंढकर लिंग परिवर्तन कीजिए तो जो नंबर एक छात्र छात्रा पुत्र पुत्री श्रीमान श्रीमती घोड़ा घोड़ी देवरानी देवर नागिन नाग शिक्षिका शिक्षक बेगम बादशाह, प्रश्न दिए गए सर्वनामों को पुरुषवाचक सर्वनाम और निर्जवाचक सर्वनाम में वर्गीकृत कीजिए पुरुषवाचक सर्वनाम तू हम में वह वे आप निर्जवाचक सर्वनाम खुद स्वयं अपने आप ब रेखांकित सर्वनाम के प्रकार लिखिए नंबर एक मैं सातवीं कक्षा में पढ़ता हूँ पुरुषवाचक नंबर बे गीता अपना काम स्वयं करती है निजवाचक नंबर त्र वे लोग खुद काम करते हैं पुरुषवाचक नंबर चार तुम छुट्टियों में कहाँ घूमने गए थे पुरुषवाचक ઇતના કીઝીએ કવિ ઇન્કલાબ લિખિત સારે જહાશે અચ્છા હિંદુસ્તાન હરા ગીત કોલિખ્ય ઓર ગાન કીધીએ જે અહીં તમારે ગીત આપેલું છે આ રીતના તમારે નોટબુકની અંદર લખવાનું છે અને તેમને ગાવાનું પણ છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો આ રીતના તમારે લખી અને તેમનું ગાન પણ કરવાનું રહેશે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી સ્વ અધ્યયન સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે